बेसिकली हमें पता होना चाहिए कि अस्थमा के सिम्टम्स, लक्षण क्या है। मरीज हमारे पास आता है, कहता है सर मुझे थकावट हो रही है, छाती में साई साई की आवाज़ आती है, छाती में भारीपन है, रात को जब मैं सोता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी जो छाती है बहुत ज़्यादा हैवी हो रही है, सुबह उठ के मुझे सूखी खांसी होती है जो लगातार होती रहती है। ये हो गए लक्षण। लक्षण के बाद हम पूछते हैं कि आपको किन चीज़ों से परेशानी है, क्योंकि अस्थमा है ना, एलर्जी की वजह से भी हो सकता है, नॉन एलर्जिक भी हो सकता है। एलर्जी को ढूंढने के लिए 4 चीज़ें होती हैं। सबसे पहले मौसम बदलने की वजह से तो आपको दिक्कत नहीं हो रही, जिसे सीजनल वेरिएशन कहते हैं। धूल मिट्टी डस्ट से तो आपको दिक्कत नहीं होती, किसी चीज़ के खाने से या किसी एनिमल से, जैसे घर में कबूतर, कैट, डॉग कुछ भी हो सकता है।